अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आपके सामने आज 1999 मॉडल फ़िएट 640 फ़ॉर सेल लेकर हाज़िर हुआ। मुख्तलिफ़ एंगल से इसका रिव्यू करते जाइए, आपको मुकम्मल तफ़सील बताता जाऊँगा। तो आप देख सकते हैं इसकी मुकम्मल ओवरऑल कंडीशन ए टू ज़ी। अगले टायर देख सकते हैं बिल्कुल पूरे हैं। साइडों से रिमों की कंडीशन चेक कर सकते हैं। अंदर से स्पिंडल वगैरह जाली बैटरी ओसाका की लगी हुई है। तो आगे से भी देख सकते हैं धड़ी वगैरह इसकी बिल्कुल ज़बरदस्त है। तो दूसरी साइड पे आ जाते हैं और इसकी बात करते हैं पेटी की। तो बिल्कुल ज़बरदस्त है, साफ़ सुथरी। अगर ओवरऑल बात की जाए तो ट्रैक्टर मुकम्मल हालत में जेन्युइन है, मुकम्मल जेन्युइन हालत में है। ओके, आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन और बॉडी गार्ड वगैरह। इसकी जो पेटी है कहीं से कोई चीज़ टूटी हुई नहीं है, हर चीज़ बिल्कुल ज़बरदस्त है। मैकेनिकल इंजन गेयर हिस्सा पंप नोज़लें क्रिंक हर चीज़ बिल्कुल ज़बरदस्त है। अगर बात की जाए पिछले टायरों की तो पिछले टायर इसके कमज़ोर हैं, मुकम्मल पूरे टायर नहीं है इसके। ये आप देख सकते हैं गुड़ियाँ वगैरह इसकी तकरीबन 10 से 10.5 आने पिछले टायर हैं। तो कट वगैरह इसमें नहीं है टायरों में। बिल्कुल टायर बिल्कुल साफ़ सुथरे हैं। अगले टायर तो बिल्कुल 0 मीटर हैं। बैक साइड से लिंकें वगैरह ट्यूब हांडा हर चीज़ बिल्कुल ज़बरदस्त है, कोई चीज़ टूटी हुई नहीं। डॉक्यूमेंट्स वगैरह बिल्कुल क्लियर, नंबर शंबर लगा हुआ है पंजाब का। और ओवरऑल ट्रैक्टर कंडीशन आप देख सकते हैं बिल्कुल ज़बरदस्त है। डिमांड के एतबार से भी ट्रैक्टर माकूल डिमांड है। अंदर से ड्रमियाँ वगैरह बिल्कुल साफ़ सुथरी है। रिमों की कंडीशन, पिछले रिमों की कंडीशन बिल्कुल साफ़ है। तो लोकेशन है जिसकी जंडा वाला भक्खर वाली साइड पे ये ट्रैक्टर मौजूद है। जिस दोस्त भाई को ट्रैक्टर समझ आ जाए 1990 मॉडल, तो मालिकान का नंबर नीचे टाइटल में दे दिया जाएगा। राब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। कोई मालूमात हमसे रह जाती हो तो आप आसानी के साथ ले सकते हैं। तो मालिकान इसकी जो मौके पे हमें डिमांड बता रहे हैं वो है जी 14,80,000। कमी पेशी मौके पे हो जाएगी, राब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।